बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आज बदल पाग रातु मिल त्राही एसबू जिला को सतर्क सूचना रातु आरंभ हो प्रबल वर्षा वर्षा सह बह पवन जाना संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउछंती आपनकर सांगसाथी मानकु वीडियो को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखुछोती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाथी तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब कर सहित पाखे आस्तुवा बेल आइकन को बज रखथांतु तबे आजठु राज्य रे बदलिबा पाग खरर ताती कमिबो राज्यर अधिकांश स्थान रे कालबैशाखी वर्षा बा संभावना थारु राज्यवासी को असह्य तातीरु आश्वस्ति मिलिछि तबे भुवनेश्वर आंचलिक पानीपाग केन्द्र पक्षरु ट्वीट करी एही सूचना दिया जायछि पानीपाग केन्द्र सूचना अनुसार आगामी 3 रु 4 दिन भितर राज्य में कालबैशाखी होबार संभावना रही यार प्रभाव में आगामी 3 दिन मध्य अधिकांश स्थान में दिन तापमात्रा 2 रु 4 डिग्री तलक खसवा संभावना रही 24 घंटा मध्य ग्रीष्म लहरी होता चेतावनी को पानीपाग विभाग पक्षर हटाई दि जाइए तेज आज सकाळे राज्य में पागरे परिवर्तन देखा मिलता तेज सकाळे खरर ताती बदल में ठंडा पवन बहुला यह सहित कटक कोरापुट और कलाहांडी जिले में हाल्का वर्षा होता सूचना मिली सूचनायोग्य जे आसंता काली ठारू बढ़िबो वर्षार परिमाण 22 रु 24 सावधान गत काली असंभाल ग्रीष्म प्रभाव में आउट बाउट होता सारा ओडिशा 28 सहर तापमात्रा 40 डिग्री ऊपर रही बौद्ध सबुठारु उत्तप्त सहर पलटिला तेबे बौद्धर तापमात्रा 43.2 डिग्री रही तेबे पानीपाग केन्द्र सूचना अनुसार आज मालकानगिरी कोरापुट नवरंगपुर कलाहांडी रायगड़ा गजपति गंजाम और कंधमाल जिलार केतक स्थान में घड़घड़ी सह वज्रपात होबार संभावना रही किछि जिले में मध्यम धरण वर्षा सह किछि जिले में प्रबल वर्षा हो पारे से येलो वार्निंग जारी कर जाइछे सेहीपरि 22 तारिख में मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा कंधमाल अनुगुल ढेंकानाल जाजपुर बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा और पुरी जिलार केतक स्थान में वर्षा हो पारे सेहीपरि 23 तारिख में उपरोक्त जिलागुड़िक वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी करिछि भुवनेश्वर स्थित पानीपाग विज्ञान केन्द्र।